तो राम राम सभी भाइयों को। तो दोस्तों आज हमारे 324 दिन पूरे हो गए हैं ट्री प्लांटेशन 365 डे चैलेंज के। और आज हमने लगाया है पीपल का पेड़। देखिए हमने शुरुआत के 100-150 दिन जो हमारा चैलेंज शुरू हुआ था तब हमने ज़्यादातर नीम, पीपल और बड़ ही लगाया था। और मैं पहले भी आपको ये बता चुका हूँ कि नीम, पीपल और बड़ सबसे ज़्यादा पोल्यूशन को एब्जॉर्ब करते हैं और अच्छी छाया देते हैं, गहरे पेड़ होते हैं, तो इनका महत्व हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा है। ये आप सभी लोग जानते ही होंगे। आजकल क्या हो रहा है, सरकार क्या कर रही है, जितने भी फुटपाथ्स हैं वहाँ पर ज़्यादातर हाइब्रिड पेड़ लगाए जा रहे हैं ताकि वो जल्दी बड़े हो जाएं, पानी उन्हें कम देना पड़े। बट वो इतने कामयाब नहीं होते हैं। मैं सरकार से दरख्वास्त करता हूँ कि आप ज़्यादातर नीम, पीपल और बड़ का पेड़ लगाएं। एक तो ठंडी छाया देंगे, रोड के आसपास में जो भी पोल्यूशन होगा उसको एब्जॉर्ब करेंगे, क्योंकि सबसे ज़्यादा पोल्यूशन को भी यही 3 पेड़ एब्जॉर्ब करते हैं। तो पोल्यूशन अगर आप कम करना चाहते हैं तो सबसे ज़्यादा आप दिल्ली में तो एटलीस्ट सबसे ज़्यादा नीम, पीपल और बड़ लगाएं, तभी हमारा आने वाला जो कल होगा वो पोल्यूशन फ्री हो पाएगा। बहुत से तरीके सरकार यूज़ कर रही है, तो उसमें मैं ये एक तरीका और बताना चाहता हूँ कि आप नीम, पीपल और बड़ ज़्यादा से ज़्यादा लगाएं। जितने ज़्यादा रोड पर नीम, पीपल और बड़ होंगे, एक तो ये ठंडी छाया देंगे, रोड थोड़ा ठंडा रहेगा इनकी छाया की वजह से, क्योंकि ये गहरे पेड़ होते हैं। प्लस हमको पोल्यूशन से भी धीरे धीरे करके मुक्ति मिलेगी। तो यही कारण है आज मैं दोबारा से पीपल का पेड़ लगा रहा हूँ। अब क्या है, बीच में अभी पतझड़ का मौसम था तो ये पत्तीदार पौधे मिलने बड़ी मुश्किल हो रहे थे, बट अब मिलने लगे हैं। तो मैं कोशिश करूँगा कि नीम, पीपल और बड़ ज़्यादा से ज़्यादा लगाऊँ। तो धन्यवाद दोस्तों, हम रोज़ पेड़ लगा रहे हैं, आप ऐसी सपोर्ट करते रहें, हम ऐसे पेड़ लगाते रहेंगे। थैंक यू।